दोस्तों क्या आप लोग फेसबुक यूजर हैं? फेसबुक पे जैसे आप लोग कोई रील वगैरह देखते हैं, कोई वीडियो देख रहे हैं तो आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, दिस रील हैज़ नो साउंड। और यहाँ ऑडियो में बिकॉज अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज और अदर इशू, यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रही है, इसमें ऑडियो नहीं आ रहा। आप लोग जानना चाहते हैं ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, आपके डिवाइस में प्रॉब्लम है, रील में प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है कि आपके फेसबुक एप्लीकेशन में ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, कैसे सॉल्व करना है, आप लोग कैसे इस ऑडियो प्रॉब्लम को सॉल्व करके कैसे आप लोग वीडियो वगैरह को देख सकते हैं, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप लोग भी सब कुछ सीखना चाहते हैं, आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है, ऑल पे क्लिक करना है, यहाँ कमेंट वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फेसबुक इतना लिख के कमेंट कर देना है। अब जैसे आप लोग फेसबुक ओपन करें, कोई वीडियो पे क्लिक करें तो यहाँ पे रील वीडियो जैसे है तो यहाँ पे यही प्रॉब्लम आ रही है, दिस रील हैज़ नो साउंड, ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज और अदर इशू। यहाँ ओके प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे यहाँ पे क्लिक करें फिर भी यही प्रॉब्लम देखने को मिल रही, प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रही। तो सबसे पहले बता दूं ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, फिर कैसे फिक्स करना है। तो सबसे पहले जो प्रॉब्लम है तो यहाँ पे दिस रील हैज़ नो साउंड, यहाँ पे ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट्स। दोस्तों यहाँ पे बता रहा है जैसे जो यहाँ पे वीडियो पे जो ऑडियो यूज की गई थी तो जो उसके राइट्स हैं, अगर उसने राइट्स वगैरह लिए थे और उस वजह से वो सॉन्ग को उसमें यूज किया था, म्यूजिक को यूज किया था और उसके राइट्स अब खत्म हो गए हैं, जितने दिन के राइट्स थे वो खत्म हो गए हैं, तो उसके बाद वहाँ से वो साउंड ऑप्शन को हटा दिया गया है और इसलिए यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि वो ऑडियो के जो राइट्स उसके साथ थे वो ऑडियो के राइट्स खत्म हो गए हैं और वीडियो से वो ऑडियो रिमूव हो गई है, इसलिए ये प्रॉब्लम आ सकती है। पहले तो प्रॉब्लम ये है। और दूसरा प्रॉब्लम क्या है, कैसे सॉल्व करना है, तो दूसरा ये हो सकता है आपके फेसबुक एप्लीकेशन में या कुछ बग इशू हो सकता है या आपके सेटिंग में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ सकती है। अगर उस वजह से प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे सॉल्व करना है वो भी बता देता हूँ। तो इसके लिए जैसे इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है तो आपको फेसबुक एप्लीकेशन को देखना होगा कहाँ पे है। जैसे ये फेसबुक एप्लीकेशन है, यहाँ पे आपको इस पर प्रेस करना होगा, यहाँ ऐप इन्फो यहाँ पे जाना है, यहाँ पे आने के बाद स्टोरेज वाले पे जाना है, आपको क्लियर कैचे कर देना है, बैक आ जाना है, फिर आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे फेसबुक लिख के सर्च करना होगा। जैसे मैं फेसबुक ये लिख के सर्च कर लेता हूँ तो अगर अपडेट ऑप्शन है तो आपको अपडेट कर लेना है, फिर आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है। और कैसे सॉल्व होगा अभी बता देता हूँ। जैसे फेसबुक यहाँ पे क्लिक करना है, फेसबुक एप्लीकेशन ओपन कर लिया हूँ, फिर आपको यहाँ थ्री लाइन यहाँ पे जाना है, यहाँ पे आने के बाद आपको नीचे आना होगा और यहाँ पे देखना सेटिंग का ऑप्शन कहाँ पे है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट आपको यहाँ पे जाना होगा। यहाँ पे आने के बाद रिपोर्ट ए प्रॉब्लम यहाँ पे जाना है, ओके वाले पे क्लिक करना, वीडियो को पहले पूरा देख लेना। जैसे दोबारा यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और आपको इसे ऑफ कर देना है, फिर यहाँ पे ओके वाले पे क्लिक करना है, रिडायरेक्ट होगा, अगर रिडायरेक्ट नहीं हो रहा तो इसे भी ऑफ करना है, फिर आपको रिपोर्ट वाले पे क्लिक करना है तो यहाँ पे देखिए रिडायरेक्ट हो जाएगा, फिर आपको इंक्लूड वाले पे जाना है और यहाँ पे आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे देख लेना है कि आपको क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे आने के बाद जैसे आपको सेटिंग्स वाले पे आ सकते हैं, नई वीडियो या जिस वजह से प्रॉब्लम आ रही है, जैसे वीडियो वाले में आ रही है आपको ऑडियो नहीं आ रहा तो यहाँ पे जाना है, वो वीडियो रिकॉर्ड हो या आपकी स्क्रीनशॉट हो उसको यहाँ पे अटैच करना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम को लिख देना है कि आपको प्रॉब्लम आ रही है, वो अपनी प्रॉब्लम को लिख के यहाँ पे आपको सेंड कर देना है। और जैसे आपके उसमें देखिए कुछ सेटिंग इशू या फेसबुक पे बग इशू ऐसे प्रॉब्लम आ रही थी तो सॉल्व हो जाएगी। अगर वहाँ पे देखिए राइट वगैरह इशू की वजह से यहाँ पे ऑडियो हट गए तो आपको कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर आपके वीडियो में हट गया है ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको दूसरे ऑडियो को वहाँ पे ऐड कर लेना, म्यूजिक को ऐड कर लेना है तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना सीख गए होंगे। अगर फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ कन्फ्यूजन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं।